हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ तो हम वीवर्स खैरियत से होंगे। तो वीवर्स, आज मैं लेके आया हूँ हाइड्रालिन सिरप। ठीक है, इसकी हम बात करेंगे प्राइजेस की, इसकी कंपनी की, किस लिए यूज़ होता है और इसकी डोजेस की बात करेंगे। उसके अलावा ये 3 किस्म के आते हैं। ठीक है कौन कौन सा आता है, कौन सा किस लिए यूज़ होता है, तो आए हम इसके बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो व्यूवर्स, ये सबसे पहले हमारे पास प्लेन हाइड्रालिन सिरप है। ठीक है, सल कंपनी है। सल कंपनी काफ़ी अच्छी है, मल्टीनेशनल कंपनी है। इसकी काफ़ी चीज़ें जो आती हैं, जैसे शुगर की आती है, जेंटलमेंट, एक्सटोर वगैरह आती है ब्लड प्रेशर की। इसके अलावा वाइटरम आती है, मल्टीविटामिन। तो इसकी सारी मेडिसिन जो अच्छी हैं, ठीक है, चलने वाली हैं, डॉक्टर भी लिखते हैं, लोग खुद से भी लेते हैं। तो इसका ये काफ़ सिरप है हाइड्रालिन। ठीक है, ये सबसे पहले हमारे पास प्लेन सिरप आता है। ठीक है, इसकी प्राइस की बात करेंगे तो 150 का ये सिरप है, 120 ml क्वांटिटी है। उसके बाद ये आता है हाइड्रालिन डीएम सिरप। ठीक है, इसकी प्राइस की बात करेंगे तो 160 है। ठीक है, 10 रुपये उससे ज़्यादा है। ठीक है, इसके बाद हमारे पास आता है शुगर फ्री। इसकी प्राइस की बात करेंगे तो ये भी 150 का। तो व्यूवर्स, ये बेसिकली जो है यूज़ होता है कफ़ के लिए। कफ़, सोर थ्रोट, जो हमारा गला वगैरह ख़राब हो, खांसी हो शदीद किस्म की, ठीक है, तो उसमें कफ़ में ये बेहतरीन सिरप है। ठीक है, और ये जो है ये बेसिकली होता है बलगमी खांसी के लिए। ठीक है, इसमें अमाइनोफाइलिन है। और जो बलगम वगैरह वाली काफ होती है, ठीक है, जो खांसी के साथ बलगम आती है, तो ये बलगम के अखराज के लिए बेहतरीन है हाइड्रालिन प्लेन सिरप। ठीक है, तो वीवर इसकी डोजेस की बात करेंगे तो डोजेस जो है इसकी जो है इसका चौथा चम्मच है, यानी कि जो चाय वाली चमची है वो हाफ़। अगर बड़ा चम्मच है तो बड़ा चम्मच एक 5 ml का होता है, तो वो चौथा हिस्सा देना 2 से 6 साल के लिए। ठीक है, और 7 से 12 साल के लिए जो है वो 5 ml का हाफ़ चम्मच देंगे। ठीक है, तो ये दिन में जो है हर 4 से 6 घंटे बाद देना। और जो बड़ा बंदा है वो एक बड़ा चम्मच या 2 बड़े चम्मच जो है वो 10 ml, यानी 1 से 2 चम्मच वो पिएगा दिन में जो है हर 4 घंटे बाद। ठीक है, तो 4 दफ़ा से ज़्यादा जो है वो आपने यूज़ नहीं करना इसको। तो उसके बाद व्यूवर्स, ये हाइड्रालिन डीएम है। ठीक है, डीएम से बेसिकली होता है ड्राई कफ़ के लिए। ठीक है, और अगर बलगमी खांसी है तो उसमें आप प्लेन यूज़ करेंगे। अगर ड्राई कफ़ है, खुश खांसी है, तो उसके लिए में जो है ना डीएम से ड्राई कफ़, ये वाला डीएम वाला यूज़ होगा। ठीक है, इसमें जो है थोड़ी रिलैक्सेशन भी होती है, हल्की सी नींद होती है इसमें। तो डोजेज़ जो है इसकी भी सेम है। 2 से 5 साल के लिए जो है वो 5 ml का चौथा हिस्सा। ठीक है, और 6 से 12 साल के लिए जो है वो जो है 5 ml का हाफ़, यानी कि 2.5 ml। और अगर बड़ा बंदा 12 साल से बड़ा बंदा है वो यूज़ कर रहा है तो वो तकरीबन 10 ml लेगा, यानी कि 2 चम्मच। और व्यूवर्स, इसमें एक आता है हाइड्रालिन शुगर फ्री। ये जितने डायबिटिक पेशेंट हैं या जो जिन मरीज़ों को शुगर वगैरह है, ठीक है, तो उनके लिए स्पेशली ये शुगर फ्री आता है, वो ये यूज़ करेंगे। तो डोजेस का तरीका भी इसका सेम वही है। तो होप वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।